Nowadays, everyone is suffering from flu, cough, fever. Here I am sharing 3 tips जिसको फॉलो करके आप खुद को प्रोटेक्ट कर सकते हो। नंबर फर्स्ट इज सुबह उठ के लिक्यूम वार्म वाटर में आपने 1 चम्मच हनी और 2 to 3 ड्रॉप्स लेमन के डाल के पी लेने हैं। ये आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट अप करेगा। नंबर सेकंड इज डे टाइम में आपने 1 ऑरेंज लाजमी लेना है। ऑरेंजेस में विटामिन सी होता है जो कि इन्फेक्शन से लड़ने में आपकी हेल्प करेगा। नंबर थर्ड इज रात को सोने से पहले 2 to 3 मिनट्स आपने स्टीम ले लेनी है। ये वायरसेस को किल अप करेगा। सो स्टे सेफ दिस विंटर्स एंड फॉलो फॉर मोर डेली हेल्थ टिप्स।